हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ एक न्यू रिक्वेस्टेड वीडियो जो अभी तक आज तक मैंने वीडियो पर किया ही नहीं है। तो मैं लेके आई हूँ जो कि मुझे रिक्वेस्ट किया था, मैंने 2-4 दिन पहले ही किया था, बट मैंने बहुत सोचा क्या मैं करूँ कि नहीं करूँ। तो मैंने फाइनल डिसीजन ले लिया कि मैं चलो करती हूँ इस वीडियो को, जो रिक्वेस्ट आई है। तो मुझे रिक्वेस्ट वीडियो आई है स्नीचिंग यानी छींक की वीडियो का, छींकना है मुझे, इस वीडियो का रिक्वेस्ट आया है। तो मैंने बोली चलो देख के करते हैं। तो मैं करती हूँ, ये रेड चिली पाउडर है, जो लाल मिर्च रहती है खड़ी खड़ी, तो उससे तो देखती हूँ उसको भी रख लिया है, बट अभी मैं इससे बताती हूँ आप लोगों को। ये रेड चिली पाउडर है, तो इस कटोरी में भर के मैं देखती हूँ कैसे इस वीडियो को मैं कर पाती हूँ कि नहीं कर पाती हूँ। फर्स्ट बार है, आप लोगों के सामने ही दिखाऊंगी। और मैंने ये रख लिया है हैंकी, क्योंकि छींके आएंगी और जब मुझे ज़रूरत रहती है, जब छींके आती नहीं है, देखते हैं क्या होता है, छींक आती है कि नहीं। बट ये जो वीडियो है तो प्लीज़ इसको बच्चे ना करें। मैंने भी बहुत ही अपना यानी बहुत सोच समझ के डिसीजन लिया है कि मैं कर सकती हूँ कि नहीं। बट मैंने बोला चलो, आप लोगों की रिक्वेस्ट तो करनी बनती है, तो मैंने बोला कर लेंगे और देखते हैं क्या होता है। तो मैं करती हूँ आप लोगों के सामने ये वीडियो की यानी शुरुआत। तो ये मैं 2 लाल मिर्च लेके आई हूँ, पेड़ से तोड़ के लेके आई हूँ, क्योंकि ये वाली मिर्च अभी मेरे पास थी नहीं। तो पेड़ में सूख रही थी बीज बनाने के लिए, तो मैंने बोला चलो यही तोड़ लेते हैं वीडियो के लिए। तो मैंने ये तोड़ लिया है, तो देखते हैं होता है कि नहीं होता है। चलो, थोड़ा सा डर भी लग रहा है क्या होता है। तो आप लोग प्लीज़ फुल देखिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो जिसने सब्सक्राइब ना किया हो मेरा चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसको कैसे करते हैं, कैसे करूं? इससे तो नहीं हो रहा मुझे, थोड़ी देर से मैं इसको करती हूँ, इससे नहीं हो रहा है मुझको। अब मैं इसको करती हूँ, तो ये रेड चिली पाउडर इसमें निकालती हूँ मैं। तो मैंने ले लिया है पाउडर, आप देख सकते हो। आई एक दो, देखते हैं कितनी आती है। लाल मिर्च का काम कर गई है। ये तो कांटे वाला है, इससे नहीं कर पाएंगे।
इससे नहीं हो रहा है। तो फाइनली 3 छींकें हुई है। तो आई होप आप लोगों को मेरा आज का वीडियो, मेरी नाक में भी जलन होने लगा, आई होप आप लोगों को मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट ज़रूर करना। और जिसने सब्सक्राइब ना किया हो, सर भी दुखने लगा एकदम से, जिसने सब्सक्राइब ना किया हो तो वो सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन प्रेस करके। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही कोई अगर रिक्वेस्ट आएगी तो करेंगे। अभी भी छींक आने का लग रहा है।